Myself Dr. Rahul Gupta. I am chest physician and general physician in Lakshmi Hospital बुलंद से है। अभी इस मौसम में वायरल फीवर बहुत चल रहे हैं। काफी सारे पेशेंट बुखार के काफी ज्यादा आ रहे हैं। वायरल फीवर में यूजली तेज फीवर आता है तो प्लेटलेट भी गिर जाते हैं। जरूरी नहीं कि हर प्लेटलेट गिरना डेंगू का या मलेरिया का ही हो, सिंपल वायरल फीवर में प्लेटलेट गिर जाते हैं। इनसे बचाव के लिए आप क्राउडेड एरिया से थोड़ा दूर रहें। जिनको खांसी जुकाम छींक है वो अपने को कुछ मास्क लगा के रखें जिससे कि दूसरों को ना होने पाए। खूब पानी पिए, रेस्ट करें। आपको कोई और परेशानी बढ़ती है, बुखार बहुत तेज बढ़ता है, प्लेटलेट गिरती जाती है, तो आप किसी भी आसपास निजी चिकित्सक या निजी हॉस्पिटल में जाके संपर्क